भारतीय सेना का एक जवान छुट्टियों में प्लेन से अपने घर जा रहा था। तभी अचानक प्लेन में कुछ टिक टिक जैसी आवाजें आने लगती हैं, मानो किसी ने टाइम बम रख दिया हो। सारे यात्री डर जाते हैं और जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं। प्लेन का क्रू सभी यात्रियों को शांत रहने के लिए कहता है। तभी आर्मी का जवान उठता है और बम ढूंढना शुरू करता है। वह यात्रियों के सारे बैग्स और सीट के नीचे भी चेक करता है। किसी तरह जवान को बम का पता चल जाता है। वह देखता है कि बम फटने में सिर्फ 20 सेकंड बचे हैं। वह दौड़कर गेट से बम को प्लेन से बाहर फेंक देता है, लेकिन इस हादसे में वह अपना एक हाथ खो देता है। ये क्या आपने अब तक इस जवान के लिए लाइक